गला जुकाम सबका खराब होता है, मेरा भी हो गया। फटाफट दवाई लेनी पड़ेगी मुझे। ये देखो, ये खा रहा हूँ दवाई मैं। गला बहुत खराब हो रहा है यार। छाती और जाम हो गया यार। कुछ और खाना पड़ेगा मुझे आज फिर से। और खुराक यार, मुझे ऐसे क्यों लग रहा है मैं जितनी दवाई खा रहा हूँ मेरा गला और खराब हो रहा है। अब पीने वाली दवाई पीता हूँ, गला और खराब हो जाता है। मैं प्रतीक भाई आपसे पूछ रहा हूँ, मेरे को बताओ। मैं तो आपसे और बहुत बात नहीं कर पाऊंगा, मेरे भैया बताएंगे आपसे इसका क्या इलाज है। हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो गले की स्टार्टिंग स्टेज है, कफ मतलब खांसी होने वाली है, उसका सलूशन है मतलब स्टार्टिंग स्टेज में। तो गाइस, मेरा नाम है प्रतीक शर्मा। स्वागत है आपके अपने चैनल पीवीआर प्रोडक्शन में। ये स्टार्ट करते हैं टॉपिक। तो गाइस, क्या है उसका सलूशन, कैसे उससे हम बचें। गाइस, मैं सिंपल वे बता रहा हूँ। खुश्की या रेशा जमा है, उसके लिए फर्स्ट स्टेज है ये खांसी को। उसको रोकने के लिए हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले 2 बताने जा रहा हूँ और परमानेंट करने ही हैं। मतलब आप चाहते हो मेडिसिन नहीं खाता, 4 दिन, कम से कम 4 दिन कर सकते हो, लेकिन मैं चाहता हूँ आप 4 दिन करो, एकदम ठीक हो जाओ बिना दवाई के। सिंपल इजी वे। आपकी स्टार्टिंग स्टेज है, स्टार्टिंग स्टेज के लिए बता रहा हूँ भाई। जो लोग खा चुके हैं मेडिसिन मतलब या फिर 1 वीक हो गया उनको किचकिच होती है, उनके लिए ये बिल्कुल नहीं है। उनके लिए अलग से मैं चीज़ बताऊंगा, बट ये उनके लिए जिनका पहला दिन है, गले में खराश हो रही है। तो क्या करना है, एक गर्मा गर्म पानी लेना, मॉर्निंग उठते सावर ही गर्मा गर्म पानी लेना है। ग्लास में पानी ऐसा हो जितनी चाय गर्म होती है पीने के लिए, ठीक है गाइस, उतना पानी गर्म हो, मतलब पानी हो जितनी हम चाय पीते हैं, ठीक है। उसमें हमने क्या करना है, काला नमक ले लेना है। दो चॉइस है, एक तो काला नमक और दूसरी डिस्प्रिन की गोली। अगर आपके पास डिस्प्रिन की गोली नहीं है घर पे, तो आप काला नमक जो फ्रूट्स पे डालते हैं हमें, वो लेना है। उसको उस गर्म पानी में डाल के अच्छे से डिसॉल्व कर लेना। उसको डिसॉल्व करने के बाद आपको क्या करना है, उस पानी के साथ कम से कम 5 मिनट, मतलब 2 गिलास ले लीजिए ना आप गर्म पानी के, दोनों में काला नमक डाल के कम से कम 5 मिनट लगाने हैं। कम से कम 10 से 10 सेकंड आपको गागल करने हैं। गागल्स मतलब गरारे कहते हैं, पंजाबी और हिंदी में उसको गरारे कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं गागल्स करने हैं आपको क्या करना है, उस पानी से जब गागल करोगे गर्म पानी से आप, तो वो गर्म रहता है, उसमें रहती है स्टीम, मतलब जो स्टीम रहती है, जो आपके यहाँ पे जमी हुई रेशा है, गले में जमी हुई रेशा है, उसको निकालने में हेल्प करता है। इनमें सुबह रात को सोने से पहले और मॉर्निंग उठने के बाद, ये दोनों टाइम इतने गर्म पानी से आपको गार्गल करना है। मैं 99.9% गारंटी देता हूँ, आपका वो जो गर्म स्टीम रहती है, गले में जमी हुई रेशा है, वो 2 दिन के अंदर ही खुद ब खुद बाहर आ जाएगी। और मैं ये 100% गारंटी दे रहा हूँ, जब आप गार्गल करोगे उसी टाइम जो गले में जमी हुई रेशा थोड़ी संगनी रहती है, मतलब उसकी जो रेशा कफ रहता है वो थिक रहता है, तो वो इजी से छूटता नहीं। वो स्टीम के साथ जो हम गागल्स करते हैं, उस स्टीम के साथ अपने आप बाहर आ जाता है। और एक बात, गागल करने के 10 मिनट के बाद वो सारी रेशा धीरे धीरे खुद ब खुद बाहर आनी शुरू हो जाती है। तो स्टार्टिंग में करते हैं, जो गले में रेशा है वो निकल जाएगी बाहर, तो ये प्रोसीजर होएगा नहीं शुरू और इन्फेक्शन से आप जाओगे बच। थैंक यू सो मच गाइज। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दीजिए और प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए, ताकि आपके जो रिश्तेदार हैं, भाई बंधु हैं, सबको इसके बारे में पता चल जाए। तो गाइज,